कर खेल रहा है। मेरे जो तरीका है मैं दिखा भाई बहुत की रिक्वेस्ट है ऐसी, लेकिन इसकी जर्नलिस्ट मैं एक्सेप्ट नहीं कर पा रहा हूँ। मैं एक्सेप्ट कर रहा हूँ वीडियो बनाऊंगा। और आगे अभी होली स्टार्स की वीडियो बनाएंगे, अब जरूर देखिएगा होली के भी। ओ गया तुम क्या वो हंट ओवर हो गया क्या ये? अरे लो सीजन हंट गया, अब दूसरा आएगा। चलो के बनने पे खेलते हैं, जैसे फ्री फायर में इतना बेटर होता है। अरे ना मुझे खेल हो नहीं तो सही ना तो ना वरना फिर अभी कैमरा खोल दूंगा तो दिखा दूंगा सब कुछ, सब लोग कोई क्या कर रहा है। आपको इंट्रो कैसे लगा ये बताना, ठीक है? इंटरव्यू में डालूंगा इस वीडियो में तो आप देखना। नहीं डला हुआ होगा अभी इंट्रो में, स्टार्टिंग में डला होगा, वो देखना जरूर आप। और बताना कमेंट में कैसे लगा। नंबर 2 स्टार देखा, ऐसे खेला मैंने। वो चली गई ट्रेन, आ गई ट्रेन, बच गए ट्रेन, आ गई पावर बूस्ट आ गया ये बचा वो मैजिक क्यूब। हाँ क्या बोलता है? ओ कितनी ऊपर है गया। अभी थोड़ी देर खेलेंगे, मैं तो चाहता हूँ कम से कम 10 मिनट की बन जाएगी वीडियो, 10 मिनट थोड़ी ज़्यादा। वड्डा माइक्रोफोन ये क्या है? माइक, ओ माय गॉड, ये देखता हूँ, पता नहीं ये क्या। मैं देखता हूँ मैं किसमें हूँ, मैं हूँ प्रोगन्स पे। खुशी मत करना। ठचाक ये मैं खेल रहा हूँ अभी, ठचाक। अरे शिट मैं बात नहीं करूँगा, मैं 2 चांस ले लूँगा फिर। ले लेना। ओह क्या अभी मत दो ना, मत लो। ठचाक, ओह कहाँ आ गया? मुझे पता ही चला। ठचाक थोड़ी सी आवाज बढ़ा दूँ, क्या वो आवाज नहीं आ रही है? पता नहीं। हाँ नहीं तो है कैसा खेल रहा है कि नहीं ना। इतनी दूर पहुँच गया। टॉप रन 1 हटा दिया मैंने, डिलीट कर दिया। तो
लेकिन वो पैसे ही है, नहीं कर लिया था वो। चक्कर आ गए से। माय गॉड, हाँ देखा। माय गॉड, सिंपल। गॉड। मुझे ये अच्छा नहीं लगता ये कूदने वाला। बहुत बड़ी तेज ट्रेनें आ रही हैं। जेट पैक, जैक देखा मैट्रिक। होली वाली होली। हाँ, रेनबो कलर्स वाली। हाँ, रेनबो। अबे कितनी तेज भागने लगे हो आप भी। बच्चा कतई मैं यार पहले इसको डिफीट करके ही रहूँगा, मतलब वो करके जाऊँगा बीट। कर दिया बीट। ओ माय गॉड। इस पर भी आउट हो जाओ। है मैं नहीं होऊंगा आउट। अगर मैं अब आउट हो जाऊंगा अब। टकरा गए, टकरे जाओगे आप, टकरे। बहुत सारी टीम की तरफ। बचिया कतई बचा। कतई बीच में फंस गया था। मैंने कहा था। चलो भाई, नहीं। हाँ चलो भाई आज नहीं खेलना, लेकिन वो अब भयंकर आएगा। ना अब नहीं चलते हैं। अब भयंकर आएगा। हाँ कहना वो डिश वाले बैठे हैं, दादा से कह दो, कहना वो डिश वाले नीचे बैठे हैं। इस वाले नीचे बैठे। ओह माय गॉड, ग्लिच। क्या गिरीज। बताऊं, ट्रेन खड़ी हुई थी और तेरे ना ये येलो बॉडी अंदर से घुस के चली गई। हाँ वो होता है। केवल ये क्या हो गया, ऐड आ गया, सड़ाया। तो आज के लिए हम इतना ही रखते हैं, तब तक के लिए टाटा बाय बाय, सी यू लेटर, बाय।